नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल प्रॉफिट स्टडी में। तो साथियों, अभी अभी रेलवे की तरफ से एक और नई अप्रेंटिस भर्ती का नोटिफिकेशन 2025 सेशन के अंतर्गत यहाँ पे जारी कर दिया गया है, जो यहाँ पे ITI पास आउट कैंडिडेट के लिए है। अगर आप भी ITI पास आउट कैंडिडेट हैं, रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो के एंड तक बनी रहिएगा तो आपको सारी की सारी जानकारी मिलेगी। कहाँ से अप्रेंटिसशिप आया है, किस प्रकार आपका सिलेक्शन होगा, कौन कौन सा ट्रेड से आया है, कैसे फॉर्म भरना है, कटअप का क्या स्टेटस है, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और रेलवे अप्रेंटिस की सबसे खास बात ये होती है कि इसमें आपका मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन होता है, ना कोई एग्जाम, ना ही कोई इंटरव्यू, ना ही कोई भाईबा। सीधा आप फॉर्म भरिए और आपका एवरेज परसेंटेज के आधार पर, मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। फुल नोटिफिकेशन जारी हो गया है। वीडियो के आगे संपूर्ण जानकारी हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा रेलवे संबंधी पल पल के अपडेट के लिए। इसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हर तरह का लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट कंटिन्यू वहां पे देखने को मिलते रहते हैं। तो देखिए साथियों, ये जो आपका रेलवे अप्रेंटिस रिलीज किया गया है, रेल व्हील फैक्ट्री यालाहंका बेंगलुरु के तरफ से आया है। अब सबसे पहले आपके मन में जो सवाल आ रहा होगा कि सर अगर हम यहां से अप्रेंटिस करते हैं तो हमको 20% का आरक्षण मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो साथियों 110% आपको यहां पर भी 20% का आरक्षण मिलेगा। 1/3 और पीईटी का लाभ आप यहां से भी उठा सकते हैं, क्योंकि रेल व्हील फैक्ट्री भी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत आता है। और यहाँ पे व्हील का ये फैक्ट्री है। बेसिकली जो रेलवे के व्हील होते हैं वो व्हील यहाँ पे तैयार किया जाता है। फर्स्ट में ही देखिएगा तो आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि एंगेजमेंट ऑफ एक्ट अप्रेंटिस अंडर द अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 इन रेल व्हील फैक्ट्री RWF इन ईयर 24 एंड 25। तो फाइनली हम आ गए हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, जो आपका रेल व्हील फैक्ट्री के तरफ से यहाँ पे जारी किया गया है। तो चलिए एक एक करके सभी चीज़ों को यहाँ पे कवर करते हैं। सबसे पहले देख लीजिए, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत आता है और ये जो आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जनरल मैनेजर ऑफिस पर्सनल डिपार्टमेंट यालाहंका बेंगलुरु के तरफ से जारी किया गया है। तो जो आपका 1 साल का ट्रेनिंग होगा वो आपका यालाहंका बेंगलुरु में ही आपका पोस्टिंग होगा 1 साल रेलवे अप्रेंटिस के लिए। आगे बढ़ते हैं तो ये आपका नोटिफिकेशन नंबर है 24-25 सेशन के रिगार्डिंग। और यहाँ पे डेट देख लीजिए, 1 मार्च 2025 के अंतर्गत जारी किया गया। सब्जेक्ट में बात करेंगे तो एंगेजमेंट ऑफ एक्ट अप्रेंटिस अंडर द अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 इन रेल व्हील फैक्ट्री RWF फॉर द ईयर ऑफ 24 एंड 25। बाकी देखते हैं कि इसमें अदर क्या ट्रेड वगैरह मेंशन किया गया है, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या क्या बताया गया है। तो इसमें आपका बोला जा रहा कि एप्लीकेशन आर इनवाइटेड फ्रॉम एलिजिबल कैंडिडेट फॉर एंगेजमेंट एज एक्ट अप्रेंटिस अंडर द अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 इन द अंडर मेंटेन डिजिग्नेटेड ट्रेड फॉर द ईयर ऑफ 24 एंड 25 इन दिस फैक्ट्री। मतलब जो आपका ये RWF है, ये आपका व्हील का फैक्ट्री है, ठीक है, जहां से आपका 24-25 सेशन के रिगार्डिंग अप्रेंटिस भर्ती निकाला गया है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि कौन कौन सा ट्रेड आपको देखने को मिलेगा। तो टोटल यहाँ पे 7 ट्रेड के अकॉर्डिंग ही भर्ती यहाँ पे जारी किया गया है। फीटर का, मैकेनिस्ट, मैकेनिक मोटर व्हीकल, टर्नर, CNC प्रोग्रामिंग कम ऑपरेटर जिसको COE ग्रुप कहा जाता है, इलेक्ट्रीशियन और आपका इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स। टोटल नंबर ऑफ रिक्रूटमेंट 192 है। 192 सीट यहाँ पे जारी किया गया है। फीटर से आपका 85 है, मैकेनिक से 31, मैकेनिक मोटर व्हीकल से 8 सीट है, टर्नर से 5, CNC प्रोग्रामर से 23, इलेक्ट्रीशियन से 18 और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक से 22। टोटल यहाँ पे 192 सीट रिलीज किया गया है। तो ये हम लोग वैकेंसी का डिटेल देखें। अब देखते हैं कि इसमें आपका एलिजिबिलिटी कंडीशन कब से काउंट किया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले यहां पे एज लिमिट के बारे में बताया जा रहा है और आपका एज लिमिट जो है वो 1 मार्च 2025 के डेट से काउंट किया जाएगा। ठीक है, मिनिमम आपका 15 साल एज होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 24 साल तक आप फॉर्म को भर सकते हो। अगर आप UR कैटेगरी से आते हो या फिर आप EWS कैटेगरी से आते हो तो आपका 15 से लेकर 24 साल तक एज लिमिट रहेगा। वहीं अगर आप OBC कैटेगरी से आते हो तो आपको 3 साल का एज में रिलैक्सेशन, अर्थात आप 15 से लेकर 27 साल तक फॉर्म को भर सकते हो। वहीं अगर ST/SC के केस में बात करें तो ST/SC का मैक्सिमम एज में 5 साल का रिलैक्सेशन मिलता है। तो वो सभी कैंडिडेट 15 से लेकर 29 साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आपका जो एज है वो 1 मार्च 2025 के डेट से काउंट किया जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया में बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा द कैंडिडेट विलिंग टू अंडरगो ट्रेनिंग अंडर द अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 इन दिस फैक्ट्री मस्ट हैव पास 10th क्लास एग्जामिनेशन और इट्स इक्विवेलेंट विथ मिनिमम 50% एग्रीगेटेड मार्क्स फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड एज ऑन द डेट ऑफ इशू ऑफ नोटिफिकेशन।
and also possess national trade certificate NTC in the designated trade in which this administrative is imparting training issued by National Council for Vocational Training NCVT। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अगर आप रेलवे अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो 10वीं पास होना अनिवार्य है। 10वीं में आपका कम से कम 50% या फिर उससे ज़्यादा नंबर होना चाहिए। इसके साथ साथ जो यहाँ पे 7 ट्रेड बताया गया है उसी ट्रेड में से आपको ITI का सर्टिफिकेट होगा। और इसके साथ साथ यहाँ पे सिर्फ NCVT वाले कैंडिडेट ही फॉर्म भर सकते हैं। SCVT वालों को इस बार मौका नहीं दिया जा रहा है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपका SCVT है और आप फॉर्म भरते हो तो आपका फॉर्म को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे COE ग्रुप, यहाँ पे CNC प्रोग्रामर जो है ये आपका COE ग्रुप में आता है। तो COE के अंतर्गत यहाँ पे आपको ITI का जो अपना ट्रेड है उसको यहाँ पे देना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे एंगेजमेंट ऑफ एक्ट अप्रेंटिस मतलब जो ट्रेनिंग का बात रहा तो आपका 1 साल का यहाँ पे ट्रेनिंग कराया जाएगा, चाहे आपका कोई भी ट्रेड आपको नोटिफिकेशन में जो मेंशन है वो रहे। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसका स्टाइपेंड, तो पूरे भारत में जितने भी रेलवे के वर्कशॉप प्रोडक्शन यूनिट है सबसे ज्यादा आपको यहाँ पे स्टाइपेंड देखने को मिलता है, सबसे ज्यादा। देखिए स्टाइपेंड का बात करेंगे तो ड्यूरिंग देयर पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग इन दिस फैक्ट्री द कैंडिडेट अंडरगो ट्रेनिंग इन द ट्रेड ऑफ फिटर, मशीनिस्ट, मैकेनिक मोटर व्हीकल, टर्नर, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स विल बी पेड एज द स्टाइपेंड ऑफ रेस। यहाँ पे देखिए 12,261 रुपये आपको पर मंथ स्टाइपेंड दिया जाएगा। और जो CNC वाले होंगे उनको यहाँ पे 10,899 दिया जाएगा, जो अभी तक का सबसे ज्यादा हाईएस्ट आपको स्टाइपेंड यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। CNC वाले को 10,899। बाकी बात करें तो आपका यहाँ पे फीटर, मशीनिस्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिस्ट और मैकेनिक मोटर व्हीकल का बात करें तो 12,261 रुपये स्टाइपेंड दिया जाएगा। बात रहा कि आपको अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको नोटिफिकेशन में जो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म दिया है उसको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है ऑफिशियल वेबसाइट से। हालांकि हम आपको टेलीग्राम में भी दे देंगे और ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन भी आपको टेलीग्राम में दे देंगे, तो वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। रेल व्हील फैक्ट्री यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है और नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे एक एनक्लोज फॉर्म के साथ सारा कुछ आपको डेटा यहाँ पे भेज देना है और उसी के माध्यम से आप लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। सभी चीज़ों को अच्छे से मेंशन करिएगा ताकि आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट ना हो। 100 रुपीज़ का आपका पेमेंट भी लगेगा। जो आपका पेमेंट होगा वो डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से आप यहाँ पे 100 रुपीज़ का पेमेंट करिएगा रेल व्हील फैक्ट्री के नाम से, जो आप यहाँ पे पोस्ट ऑफिस से जाके डिमांड ड्राफ्ट बनवा सकते हो, ठीक है। तो ये यहाँ पे था। और सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी में ये सारा 10वीं का मार्कशीट सर्टिफिकेट, ITI का मार्कशीट सर्टिफिकेट और आपका जो DD बनेगा 100 का वो DD यहाँ पे दिया जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट रहेगा, 2 आइडेंटिकल पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ दे रहा है। अगर आप EWS है तो EWS का, अगर आप PWD से हैं तो PWD का सर्टिफिकेट, अगर एक सर्विसमैन तो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट वगैरह ये सब देना पड़ेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे बोला जा रहा है एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन कार्ड, रजिस्ट्रेशन इन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज विथ इन द स्टेट ऑफ कर्नाटका ऑफ कैंडिडेट बिलोंगिंग टू स्टेट ऑफ कर्नाटका एंड रिस्पेक्टिव लोकल एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफ कैंडिडेट बिलोंगिंग टू द अदर स्टेट विथ करेंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का रजिस्ट्रेशन भी मांगा जा रहा है कर्नाटका का, और जो अदर स्टेट वाले होंगे उनको भी यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जा रहा है। तो अगर आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखे तो ये फॉर्म आप लोगों के लिए नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी एक बार फुल नोटिफिकेशन को आप लोग पढ़ लीजिएगा। लास्ट डेट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे आपका 1 अप्रैल 2025 आपका लास्ट डेट यहाँ पे मेंशन करके रखा गया है। बाई पोस्ट इस लेटर को भेजना है और लेटर को जो भेजना है वो आपको ये एड्रेस पूरा यहाँ पे दिया गया है। देखिए एड्रेस आपको यहाँ पे भी दिया गया, दी असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर पर्सनल डिपार्टमेंट रेल व्हील फैक्ट्री यालाहंका बेंगलुरु 560064। यहाँ पे आपको अपना जो लेटर है उसको भेज देना है, ठीक है। मोड ऑफ कंसिडरेशन में बात करेंगे तो यहाँ पे कंसिडरेशन में आपका जो मेरिट बनेगा वो आपका सिंपल 10th और 10th के आधार पे बनेगा। ITI का तो कोई जिक्र नहीं है, तो 10th के आधार पर यहाँ पे आपका मेरिट लिस्ट जो है जो तैयार किया जाएगा, ठीक है साथियों। तो बाकी अगर इससे रिलेटेड आपके अगर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, कमेंट सेक्शन में मेंशन करके आप बता सकते हैं। बाकी ये जो नोटिफिकेशन है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रॉफिट स्टडी ऑफिशियल टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। वहाँ पे बाकी आपको सारी जानकारी, ये PDF मेरिट वगैरह आपको वहाँ पे दे दिया जाएगा और वहाँ पे हम फॉर्मेट भी बता देंगे कि किस प्रकार आपको आवेदन करना है, ठीक है। बाकी अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप रेलवे का ऑफिशियल नंबर पे भी संपर्क करके आप पता कर सकते हो, जो भी डाउट है उसको क्लियर कर सकते हो, नहीं तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है और इसी एप्लीकेशन फॉर्म के
फॉर्मेट में आप लोग अपना आवेदन जो है रेलवे को भेजिएगा। ये सारा का सारा आपको टेलीग्राम में हम प्रोवाइड कर देंगे, इधर उधर कहीं भी जाने की आपको आवश्यकता नहीं है। ठीक है साथियों, तो चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी स्टाइपेंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, कोशिश करिएगा कि अगर आपका यहाँ पे रेलवे अप्रेंटिस में सिलेक्शन हो जाए तो अन्य डिवीजन के मुकाबले यहाँ पे जो स्टाइपेंड अच्छा खासा देखने को मिलेगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा रेलवे संबंधी पल पल की अपडेट के लिए। आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेगा आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।